Hello students, myself Aishwani Sharma and let's start now a new video lecture. The topic for this video lecture, first topic is conductive system of heart. Heartbeat जो होती हैं, how they are started, how they are conducted, कैसे वो पास होती हैं, कैसे वो originate होती हैं. तो टॉपिक है conducting system of heart. So सबसे पहले बात करेंगे स्टूडेंट मैमल्स में, इंक्लूडिंग हम अपनी बात भी करें, हमारा हार्ट जो मायोजेनिक है, मायोजेनिक हार्ट, मायो मीन्स मसल्स, मतलब हमारा जो हार्ट रहता है उसमें जो कार्डियक इंपल्सेस होती हैं दैट आर इनिशिएटेड बाय कार्डियक मसल फाइबर. जो कार्डियक इंपल्सेस होते हैं जिनके थ्रू करंट फ्लो करता है वो कार्डियक मसल्स फाइबर्स के द्वारा इनिशिएट किए जाती हैं. स्टूडेंट कार्डियक इंपल्सेस कैसे ओरिजिनेट होते हैं, उनका सोर्स क्या है, उसके बेस पे हमारे पास दो तरह के हार्ट हैं. एक है हमारे पास मायोजेनिक हार्ट जिसकी हमने बात कर ली, इसमें कार्डियक इंपल्सेस कौन ओरिजिनेट करेगा, दैट इज कार्डियक मसल फाइबर. ये मसल फाइबर की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी जो हार्ट के अंदर है. लेकिन अगर न्यूरोजेनिक हार्ट है, न्यूरो मतलब नर्वस सिस्टम, तो इस केस में मतलब कार्डियक इंपल्सेस को स्टार्ट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी रहेगी, नर्वस सिस्टम की रहेगी. तो दो तरह के हार्ट है, एक मायोजेनिक और एक न्यूरोजेनिक. हमारा कौन सा हार्ट है, हमारा मायोजेनिक हार्ट है. मायोजेनिक हार्ट के एग्जांपल है मोलस्क और वर्टिब्रेट, जबकि न्यूरोजेनिक में एग्जांपल आते हैं हमारे पास एनिलिड्स जिसमें अर्थवॉर्म भी आते हैं, आर्थ्रोपोड जिसमें सारे इंसेक्ट्स आते हैं. स्टूडेंट इसके अलावा हम याद रखेंगे मायोजेनिक हार्ट जो होते हैं वो बॉडी से अगर अलग कर दिया जाए, बॉडी से निकाल दिया जाए, तब भी काम करता रहता है कि उसको प्रॉपर नरिशमेंट मिलती रहे. लेकिन न्यूरोजेनिक हार्ट क्योंकि नर्वस सिस्टम के थ्रू कंट्रोल होता है, तो जैसे ही अगर आप इसे बॉडी से अलग करेंगे तो एकदम से ये काम करना बंद कर देगा. तो बहुत बड़ा डिफरेंस क्या है कि बॉडी से निकाल देने के बाद भी जो मायोजेनिक हार्ट है वो बीट करते रहते हैं, वो काम करते रहते हैं अगर उनको नरिशमेंट प्रोवाइड करते रहें. लेकिन अगर न्यूरोजेनिक हार्ट की बात करें तो वो एकदम से काम करना बंद कर देंगे जैसे आप उनको बॉडी से. So now students, let's discuss further about the conductive system of heart. Student, heartbeat is due to cardiac impulse. Cardiac impulse के कारण heartbeat होती है, and that originate by the cardiac muscle fibers and is conducted along the tracts of specialized cardiac muscle fibers. और ये जो होता है, it is ओरिजिनेट किसके द्वारा होती है, कार्डियक मसल फाइबर, और फिर जो आगे फैलती है दैट इज आल्सो बाय द स्पेशलाइज्ड कार्डियक मसल फाइबर्स कॉल्ड पुर्किंजे फाइबर्स. क्या कहा हमने कि जो हार्ट बीट होते हैं दैट इज ड्यू टू कार्डियक इंपल्स, और कार्डियक इंपल्स को जनरेट कौन करता है, कार्डियक मसल फाइबर, और फिर आगे जो फैलती है पूरे हार्ट में दैट इज आल्सो थ्रू स्पेशलाइज्ड कार्डियक मसल फाइबर ट्रैक दैट इज कॉल्ड पुर्किंजे फाइबर. और ये जो ट्रैक है स्टूडेंट, दीज ट्रैक्स आर कलेक्टिवली कॉल्ड नोडल टिश्यू. इस पूरे ट्रैक को जिसके थ्रू कार्डियक इंपल्स फैलेगा पूरे हार्ट में दैट इज कॉल्ड नोडल टिश्यू. अब नोडल टिश्यू को थोड़ा समझते हैं स्टूडेंट. नोडल टिश्यू को पुर्किंजे सिस्टम भी कहते हैं. नोडल टिश्यू के बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, जैसे टिश्यू होता है ग्रुप ऑफ सेल्स, वैसे ही नोडल टिश्यू में भी बड़े सारे कंपोनेंट मिलके कोऑर्डिनेशन में काम करते हैं. पहला कंपोनेंट है SA नोड, दैट इज साइनो ऑरिक्यूलर नोड. बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है SA नोड, साइनो ऑरिक्यूलर नोड. कंपटीशन में बहुत क्वेश्चन आते हैं ऐसे नोड से रिलेटेड. ऐसे नोड को पेसमेकर भी कहते हैं. ये हमारे हार्ट की जो स्पीड है उसको सेट करता है, हार्ट बीट की जो स्पीड है उसको सेट करता है. सो याद रखेंगे ऐसे नोड को हम पेसमेकर भी कहते हैं. फुल फॉर्म क्या है इसकी, साइनो ऑरिक्यूलर नोड. मैंने डायग्राम भी साथ में बनाया नोडल टिश्यू का, तो डायग्राम में देखें तो ये है लोकेशन ऐसे नोड का, दैट इज ऑन द एक्सट्रीम लेफ्ट ऑफ राइट ऑरिकल, राइट ऑरिकल के बिल्कुल एक्सट्रीम लेफ्ट पे. इसके बाद स्टूडेंट AV नोड दैट इज ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर नोड. ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर नोड जो होता है वो बिल्कुल जो इंटर ऑरिकुलर सेप्टम है उसके पास रहता है, दिस इज AV नोड. AV नोड ऑरिकुलो वेंट्रिकुलर नोड. नेक्स्ट स्टूडेंट बंडल ऑफ हिस. ये AB नोड से ये लाइन सी रेड लाइन नजर आ रही है आपको निकल, दिस इज बंडल ऑफ हिस. एंड देन राइट एंड लेफ्ट बंडल ब्रांचेस. अब बंडल ऑफ हिस से जो ब्रांचेस निकलती हैं दिस इज द लेफ्ट ब्रांच ऑफ बंडल ऑफ हिस, दिस इज लेफ्ट ब्रांच ऑफ बंडल ऑफ हिस. सो बंडल ऑफ हिस से फाइनली आगे ब्रांचेस निकलती हैं, राइट और लेफ्ट, दो ब्रांचेस, एक राइट और लेफ्ट. एंड देन पुर्किंजे फाइबर. फिर इनसे फाइनली स्टूडेंट जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर निकलते हैं फाइनली, जो पूरी की पूरी कार्डियक इंपल्स को स्प्रेड करेंगे थ्रू आउट द हार्ट, दैट इज कॉल्ड पुर्किंजे फाइबर. तो ये सारे जो नजर आ रहे हैं ये सारे क्या हैं,
These all are Purkinje fiber. So नोडल टिश्यू के क्या क्या कंपोनेंट्स हैं? पहला कंपोनेंट है एसए नोड जिसको हम पेसमेकर भी कहते हैं, दूसरा कंपोनेंट है एबी नोड, तीसरा बंडल ऑफ हिस, फिर उसकी ब्रांचेस आ गई राइट एंड लेफ्ट ब्रांचेस, और फिर फाइनली पुरकिंजे फाइबर। तो इस सारे स्पेशलाइज्ड ट्रैक से हमारा जो कार्डियक इंपल्सेस होते हैं वो पूरे हार्ट में फैलती हैं। नाउ स्टूडेंट यहाँ पर बात करेंगे सबसे पहले जो इंपल्सेस होते हैं, जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता है वो स्पेशली कहाँ से शुरू होता है, कौन उसको प्रोड्यूस करता है सबसे पहले? तो सबसे पहले उसको प्रोड्यूस करने वाला जो कंपोनेंट है दैट इज दिस एसए नोड। एसए नोड इज सेल्फ एक्साइटेबल, ये अपने आप एक्साइट होता है, और जब अपने आप एक्साइट होता है तो जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जनरेट होता है वो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल फाइनली किसमें कन्वर्ट हो जाता है? कार्डियक इंपल्सिस में कन्वर्ट हो जाता है। तो जो इंपल्सिस जनरेट होती हैं सबसे पहले हार्ट में, वो कहाँ से जनरेट होती हैं? दैट इज थ्रू एसए नोड। और एसए नोड से क्यों जनरेट होते हैं? क्योंकि एसए नोड इज सेल्फ एक्साइटेबल। और जब एसए नोड से ओरिजिनेट होगी स्टूडेंट तो क्या होगा? ये सारे के सारे जो ऑरिकल है उसमें फैल जाएंगी, वेंट्रिकल में नहीं जाएंगे, ऑरिकल में फैल जाएंगी। और ऑरिकल में जब फैल जाएंगे तो ऑरिकुलर कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पर नोट याद रखेंगे, वेंट्रिकल में नहीं फैलते क्योंकि जो मस्कुलेचर है, ऑरिकल्स और वेंट्रिकल का जो मस्कुलेचर पार्ट है, मसल वाला पार्ट, उसके बीच में एक हार्डल है, दीज एनुलर पैड। ये जो मैंने रेड कलर के एनुलर पैड बनाए यहाँ पर, ये एनुलर पैड इन कार्डियक इंपल्सिस को वेंट्रिकल में नहीं जाने देते, वेंट्रिकल वाला जो मसल्स का पार्ट है उसमें फैलने नहीं देते। तो अगर ये अपने आप एक्साइट हुआ है तो इसके द्वारा जो करंट जनरेट हुआ है, जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, जो कार्डियक इंपल्स जिसको हम कह रहे हैं, वो ऑरिकल तक ही सीमित रहेगा, आगे नहीं जाएगा। तो हमें तो उसको पूरे के पूरे हार्ट में फैलाना है, तो यही हमने डिस्कस करना है आगे। तो एसए नोड सेल्फ एक्साइटेबल था, एकदम से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और कार्डियक इंपल्स जनरेट हुआ जो ऑरिकल्स में फैल गया, वेंट्रिकल में नहीं गया। ऑरिकल में फैलने से क्या होगा? ऑरिकल कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो जाएगी। ऑरिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो फाइनली क्या होगा? जो भी ब्लड ऑरिकल में पड़ा होगा वो कहाँ चला जाएगा? वो वेंट्रिकल में चला जाएगा। अब इसके बाद स्टूडेंट क्या हो रहता है? ऑरिकल कॉन्ट्रैक्शन का काम क्या था? कि पुश करना ब्लड को इनटू द वेंट्रिकल्स। अभी वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन कैसे राइज होगी इसके बारे में बात करनी है। तो अब जो ये एबी ऐसे नोड से जो कार्डियक इंपल्स ही निकलती हैं, कुछ कार्डियक इंपल्स एबी नोड रिसीव कर लेता है कि रिसेप्टर की तरह है। ये जब रिसीव कर लेता है तो क्या करता है? फिर उस एबी नोड से फाइनली किसमें पास हो जाती हैं? बंडल ऑफ हिस में पास हो जाती हैं, और बंडल ऑफ हिस से फिर राइट और लेफ्ट ब्रांचेस में पास हो जाती हैं, और फिर पुरकिंजे फाइबर से क्या होता है? पूरे के पूरा जो मस्कुलेचर है वेंट्रिकल का उसमें फैल जाती हैं। दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, एसए नोड से एबी नोड में कुछ कार्डियक इंपल्सेस गई, क्योंकि एसए नोड सेल्फ एक्साइटेबल है, वो तो एक्साइट हो जाता है, लेकिन एबी नोड सेल्फ एक्साइटेबल नहीं है। तो एबी नोड कब एक्साइट होगा? जब एसए नोड से कार्डियक इंपल्सेस आएंगी। तो एबी नोड पे जब कार्डियक इंपल्सेस आई तो फिर बंडल ऑफ हिस पे गई। बंडल ऑफ हिस एक वायर की तरह है, बंडल ऑफ हिस से फिर राइट और लेफ्ट ब्रांचेस में गई, और फाइनली फिर पुरकिंजे फाइबर से पूरे मस्कुलेचर में फैल गई, किसके? वेंट्रिकल्स के। और जब वेंट्रिकल्स के मस्कुलेचर में फैल जाएंगी तो क्या शुरू हो जाएगा? वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। और वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जैसे ही शुरू होगा तो जो ब्लड यहाँ पर पड़ा है वेंट्रिकल में, जो ऑरिकल्स है, वो क्या होगा? एक तरफ पल्मोनरी आर्टरी से लंग्स में जाएगा और दूसरी तरफ एरोटा के थ्रू कहाँ चला जाएगा? इनटू वेरियस पार्ट्स ऑफ बॉडी। तो इस तरह से स्टूडेंट हमारा जो कंडक्टिव सिस्टम है वो काम करता है। अब जो कार्डियक इंपल्सेस होती हैं स्टूडेंट, वो क्या करती हैं? वो करंट प्रोड्यूस करती हैं, वो एक तरह का करंट ही होता है। अब ईसीजी के बारे में तो आपने सुन रखा होगा, दैट इज इलेक्ट्रिक कार्डियोग्राम। इलेक्ट्रिक कार्डियोग्राम से हम हार्ट की जो कार्डियक एक्टिविटी है उसका पता लगाते हैं। तो होता क्या है? जो कार्डियक इंपल्सिव करंट प्रोड्यूस करती हैं वो फाइनली हमारे बॉडी फ्लूइड में चला जाता है, हमारे ब्लड में चला जाता है, और ब्लड से फाइनली फिर वो स्किन के कांटेक्ट में आ जाता है वो करंट। और जब हम इलेक्ट्रोड्स लगाते हैं ईसीजी के दौरान अपनी स्किन में, तो वो इलेक्ट्रोड जो होते हैं उस करंट को क्या करते हैं? एक्सपीरियंस करते हैं और फिर इलेक्ट्रिक कार्डियो मशीन पे उसको दिखाते हैं। तो जो हमारी कार्डियक एक्टिविटी है हार्ट की, उसको चेक करने के लिए जो हमारा ईसीजी का प्रोसेस है वो भी कार्डियक इंपल्सेस के थ्रू ही कंट्रोल होता है। कार्डियक इंपल्सेस करंट प्रोड्यूस करती हैं, वो करंट ब्लड में जाता है, ब्लड से वो करंट स्किन में जाता है, और स्किन में जब हम इलेक्ट्रोड इंसर्ट करते हैं तो फाइनली वो करंट जो होता है वो हमें इलेक्ट्रिक कार्डियोग्राम मशीन के थ्रू, ग्राफ के थ्रू रिपोर्ट होता है, हम उसको नोटिस कर सकते हैं। सो दिस इज स्टूडेंट ऑल अबाउट कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट। तो कंडक्टिव सिस्टम ऑफ हार्ट में हमने देखा कि हमारा हार्ट मायोजेनिक है, बेसिकली कार्डियक मसल फाइबर का बहुत बड़ा रोल है, लेकिन जो स्पेशलाइज्ड कार्डियक मसल फाइबर है
जो ये कार्डियक इंपल्स जनरेट करते हैं उनको एक स्पेशल टर्म दिया हमने, दैट इज नोडल टिश्यू। नोडल टिश्यू के बहुत सारे कंपोनेंट्स थे जिनमें एसए नोड की बात करी। एसए नोड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, इसको पेसमेकर भी कहते हैं। यही वो ऑर्गन है, पार्ट है जिस जो एक्साइट होता है, जो कार्डियक इंपल्सेस जनरेट करता है, और फिर इससे ये कार्डियक इंपल्सेस किसको पास होती हैं, एबी नोड। एसए नोड और एबी नोड में यही फर्क है, एसए नोड सेल्फ एक्साइटेबल है, एबी नोड सेल्फ एक्साइटेबल नहीं है। तो फाइनली एबी नोड ने एंटीना की तरह रिसीव करे वो कार्डियक इंपल्सेस, फिर वो बंडल ऑफ इससे होते हुए ब्रांचेस से होते पुर्किंजे फाइबर से होते वेंट्रिकल में फैलेंगे, और इस तरह वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन शुरू होगा, और वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन शुरू होने से फाइनली ब्लड वेंट्रिकल से अपने रिस्पेक्टिव प्लेसेस पे चला जाएगा। सो दिस इज ऑल अबाउट कंडक्टिव सिस्टम ऑफ ह्यूमन हार्ट। Now students, let's start next topic, that is cardiac cycle. Cardiac cycle we can also understand through this we can understand working of human heart. Basically in cardiac cycle we are going to know how our heart works. So what is cardiac cycle? Basically the sequence of events that take place during completion of one heartbeat is called cardiac cycle. एक heartbeat के दौरान जो भी घटनाएं होती हैं हार्ट में, दैट इज कॉल्ड कार्डियक साइकिल। सो वी कैन से वन कार्डियक साइकिल इज इक्वल टू वन हार्ट बीट। जितनी हार्ट बीट होती है उतने ही कार्डियक साइकिल होते हैं। सो अप्रोक्सीमेटली एक नॉर्मल हार्ट में 72 हार्ट बीट करता है 1 मिनट में, तो इतने ही कार्डियक साइकिल होते हैं। वी कैन से दैट देयर आर 72 कार्डियक साइकिल्स पर मिनट। सो डेफिनेशन क्या है, द सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स दैट टेक प्लेस ड्यूरिंग कंप्लीशन ऑफ वन हार्ट बीट इज कॉल्ड कार्डियक साइकिल। अब वो कौन कौन से इवेंट्स हैं जो कार्डियक साइकिल के दौरान सीक्वेंस में होते हैं? दे आर 3 मेन इवेंट्स, और वो 3 मेन इवेंट्स कौन कौन से हैं? नंबर 1 ज्वाइंट डायस्टोल, नंबर 2 एट्रियल सिस्टोल, नंबर 3 वेंट्रिकुलर डायस्टोल। ज्वाइंट डायस्टोल, एट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर डायस्टोल। नाउ स्टूडेंट्स, 2 नई टर्म्स इंट्रोड्यूस हुई हैं यहाँ पर जो हमने 10th में वैसे पढ़ रखी है, दैट इज सिस्टोल एंड डायस्टोल। सिस्टोल कॉन्ट्रैक्शन के लिए यूज किया जाता है और डायस्टोल रिलैक्सेशन के लिए यूज किया जाता है। अगर सिस्टोल लगाया आर्ट्रियल सिस्टोल में कह रहा हूं, दैट मींस यहाँ पर आर्ट्रियम क्या करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, और अगर मैं रिलैक्स आर्ट्रियल जॉइंट डायस्टोल कहता हूं तो डायस्टोल मींस यहाँ पर क्या करेंगे, रिलैक्स करेंगे। तो डायस्टोल मींस रिलैक्सेशन, सिस्टोल मींस कॉन्ट्रैक्शन। तो सबसे पहले स्टूडेंट बात करते हैं ज्वाइंट डायस्टोल की। हार्ट का इंटरनल स्ट्रक्चर हम डिस्कस कर चुके हैं, तो जब हम ये कार्डियक साइकिल डिस्कस कर रहे हैं अब तो हार्ट हमारे दिमाग में होना चाहिए। वी हैव टू कोरिलेट द थिंग्स इन द माइंड की क्या क्या हो रहा है। ज्वाइंट डायस्टोल में क्या रहता है स्टूडेंट, ज्वाइंट डायस्टोल, ज्वाइंट मतलब कंबाइंड। हार्ट पूरी तरह से रेस्ट में, बोथ ऑरिकल्स और एट्रिया एंड बोथ वेंट्रिकल्स आर एट रेस्ट। दोनों ऑरिकल्स और दोनों वेंट्रिकल रेस्ट में, सारे का सारा हार्ट जो है वो रेस्ट में है, दैट इज इन रिलैक्स्ड फेज। और इसमें क्या होता है, एक तरफ राइट साइड में वेना कावा से और लेफ्ट साइड में पल्मोनरी वेन से ब्लड आ रहा है धीरे धीरे से, एक साइड लेफ्ट ऑरिकल में और एक साइड राइट ऑरिकल में, अपने आप बिना किसी फोर्स के। सो क्या लिखा है यहाँ पर, बोथ एट्रिया एंड वेंट्रिकल्स आर रिलैक्स्ड फेज, ब्लड कंटिन्यूज टू एंटर इनटू राइट एट्रियम थ्रू वेना कावा एंड लेफ्ट एट्रियम थ्रू पल्मोनरी वेन्स। और स्टूडेंट इसकी जो ड्यूरेशन रहती है दैट इज 0.4 सेकेंड। अब ये हमने कैसे कैलकुलेट किया है, एक हार्ट बीट जो होता है हमारा टोटल 1 मिनट में वो कितना रहता है, दैट इज अप्रोक्सीमेटली 72 टाइम्स। और अगर एक हार्ट बीट का ड्यूरेशन निकालें तो दैट इज अप्रोक्सीमेटली 0.8 सेकेंड। तो 0.8 सेकेंड का एक हार्ट बीट ये कार्डियक साइकिल होता है। तो उसमें जो हमारा ज्वाइंट डायस्टोल है उसकी ड्यूरेशन कितनी है, दैट इज 0.4 सेकेंड, एग्जैक्टली हाफ जो पार्ट है दैट इज ऑफ डायस्टोल। सो डायस्टोल में क्या है, सारे का सारा हार्ट रेस्ट में है, और दोनों चैम्बर्स में जो एट्रियम है हमारे उनमें ब्लड रिस्पेक्टिव ब्लड वेसल्स के थ्रू एंटर कर रहे हैं। अब नेक्स्ट स्टूडेंट, अट्रियल सिस्टोल। अट्रियल मींस ऑरिकल, यहां पर हम ऑरिकुलर सिस्टोल भी लिख सकते हैं। तो अट्रियल सिस्टोल में क्या होगा, ऑरिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, लेकिन कैसे कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, जब एसए नोड एक्साइट होता है। एसए नोड सेल्फ एक्साइटेड है, तो जैसे ही एसए नोड में एक्साइटेशन होगी तो क्या होगा, कार्डियक इंपल्सेस पास होंगी ऑरिकल को, और दोनों ऑरिकल्स क्या करेंगे, दे विल स्टार्ट टू गेट कॉन्ट्रैक्ट। और जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन शुरू होगा, एकदम से जो ब्लड आ रहा था वेना कावा से और पल्मोनरी वेन से वो रुक जाएगा, क्योंकि जो उनके मुंह है ब्लड वेसल्स के वो थोड़े समय के लिए क्या हो जाते हैं, दे गेट स्क्वीज्ड और ब्लॉक। तो अब क्या होगा, ड्यू टू एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, एक तो सेल्फ एक्साइटेशन से कॉन्ट्रैक्ट हो गए, अब जो फोर्स लगेगी एट्रियम में
वो पुश करेगी ब्लड को जो उनमें पड़ा है इनटू वेंट्रिकल्स। सो आर्टेरियल कॉन्ट्रैक्शन क्या करेगा, फाइनली ब्लड स्टार्ट्स टू रश इनटू रिस्पेक्टिव वेंट्रिकल थ्रू एबी बॉल्स से, जैसे राइट साइड में ट्राइकस्पिड बॉल को होते हुए फाइनली ब्लड राइट वेंट्रिकल में पहुंचेगा और लेफ्ट साइड में बाइकस्पिड बॉल को क्रॉस करते हुए ब्लड फाइनली लेफ्ट वेंट्रिकल में पहुंचेगा। तो इस तरह से ब्लड वेंट्रिकल में पहुंच जाएगा और इस पर्टिकुलर फेज की इवेंट्स की जो ड्यूरेशन है दैट इज 0.1 सेकेंड। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ज्वाइंट डायस्टोल 0.4 सेकेंड का था, आर्टेरियल सिस्टोल जो दैट इज ऑफ 0.1 सेकेंड। तो आर्टेरियल सिस्टोल में क्या होता है, ऑरिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और फाइनली जो भी ब्लड उनके अंदर था उसको पुश करेंगे इनटू द वेंट्रिकल्स। अब स्टूडेंट लास्ट इवेंट जो है दैट इज वेंट्रिकुलर सिस्टोल। अब ब्लड जो है हमारा वेंट्रिकल्स के अंदर आ गया और अब फाइनली क्या होता है, जो ऐसे नोड थे उन्होंने कार्डिक इंपल्सेस जो थी वो पास कर दी एबी नोड को। तो एबी नोड को जब पास करेंगे तो एबी नोड के माध्यम से अब वो जो कार्डिक इंपल्सेस है वो वेंट्रिकल में पहुंचेंगे और अब किसकी बारी है कॉन्ट्रैक्ट होने की, अब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करना शुरू करेंगे। और जैसे ही वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे स्टूडेंट तो क्या होगा, क्या लिखा है मैंने यहाँ पर, ऐसे नोड एक्साइट करेंगे, एक्साइट है ऐसे नोड जब एक्साइटेड है तो वो एक्साइट करेंगे अब किसको, एबी नोड को एक्साइट करेंगे। एबी नोड जब एक्साइट होगा तो उससे क्या होंगे, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होंगे। और वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जब होते हैं स्टूडेंट्स तो जो प्रेशर जनरेट होता है अंदर वेंट्रिकल्स के अंदर, उससे जो हमारे एबी वॉल्व्स थे जो आर्टेरियल सिस्टोल में खुल गए थे अब वो फोर्स के साथ बंद हो जाएंगे, क्योंकि हायर प्रेशर जनरेट करना है हमें ताकि हमारा नेक्स्ट जो प्रोसेस है वो प्रोसीड कर सके। तो एबी वॉल्व्स अब बंद हो जाएंगे, आर्टेरियल सिस्टोल में वो खुले थे, वेंट्रिकुलर डायस्टोल में वो बंद हो गए। तो एबी वॉल्व जब बंद होते हैं तो एबी वॉल्व बंद होने पे सबसे पहली हार्ट साउंड आती है जिसे हम कहते हैं लब। आगे हम बात करेंगे अलग से, दो हार्ट साउंड है, एक है लब। लब फर्स्ट हार्ट साउंड होती है। हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होते हैं, ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल। सो वेंट्रिकुलर डायस्टोल में, सॉरी वेंट्रिकुलर डायस्टोल नहीं है यहाँ पर, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, सॉरी वेंट्रिकुलर सिस्टोल लिखना था, यहाँ गलती से वेंट्रिकुलर डायस्टोल लिखा था। तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल में क्या होगा, एबी वॉल्व क्लोज हो जाएंगे। एबी वॉल्व क्लोज होने पे सबसे पहली हार्ट साउंड आएगी जिसको हम लब कहते हैं। और लब जो साउंड होती है स्टूडेंट ये लो पिच्ड होती है, इसकी ज्यादा आवाज नहीं होती लेकिन ड्यूरेशन इसकी ज्यादा होती है। दूसरी हार्ट साउंड की बात करेंगे वो कहां पर होती है, दो हार्ट साउंड होती है टोटल, एक लब और एक डब। दूसरा रहेगा डब, लब और डब, ये सेकंड हार्ट साउंड है और ये फर्स्ट हार्ट साउंड। तो अब प्रेशर इंक्रीज होगा, जब बॉल बंद हो चुकी है तो प्रेशर इंक्रीज होगा क्योंकि चारों तरफ से अब वेंट्रिकल बंद है। अब फाइनली ये प्रेशर क्या करेगा, जो पल्मोनरी आर्टरी के मुंह पे बॉल्व है और अरोटा के मुंह पे बॉल्व है दैट इज सेमिल्यूनर वॉल्व, उनको पुश करेंगे, that pressure will push them and finally what happen, that valve will get open। तो अब when seminal valve will get open तो क्या होगा, blood will rush through pulmonary artery into the lungs और through aorta into the various parts of the body और finally blood अपने अपने destination पे चला जाएगा, राइट साइड और लेफ्ट साइड से। जैसे ही ब्लड चला जाएगा एकदम से प्रेशर कम होगा, प्रेशर कम होने से क्या होगा, देयर आर चांसेस दैट ब्लड कैन बैक फ्लो, ब्लड दोबारा वापस आ सकता है वेंट्रिकल्स में। तो ऐसा ना हो, इमीडिएटली क्या होंगे, ये सेमिल्यूनर वॉल्व जो होंगे ये बाद में बंद भी हो जाएंगे। जैसे ही सेमिल्यूनर वॉल्व बंद होंगे तो सेकंड हार्ट साउंड आएगी अब, दैट इज डब। तो सेकंड हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होती है, व्हेन देयर इज अ क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वॉल्व। और फर्स्ट हार्ट साउंड कब आती है, व्हेन देयर इज अ क्लोजर ऑफ एबी वॉल्व, दैट इज ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व। सेकंड हार्ट साउंड जो होते हैं वो हाई पिच्ड होती है, उसकी लाउड ज्यादा लाउडी होती है वो, और उसका जो ड्यूरेशन है लेकिन दैट इज लेस। तो दो हार्ट साउंड बताइए मैंने, एक लब और एक डब। लब और डब में क्या मोटा मोटा डिफरेंस है, लब फर्स्ट हार्ट साउंड है दैट इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग क्लोजर ऑफ एबी वॉल्व्स और डब जो होती है सेकंड हार्ट साउंड है दैट इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वॉल्व। दूसरा डिफरेंस क्या है, जो हमारी लब होती है इट इज लो पिच्ड जबकि डब जो होती है इट इज हाई पिच्ड। थर्ड लब जो होती है इट इज लेस लाउडी जबकि जो हमारा डब होता है इट इज इसका ये लाउड ज्यादा होती है। ये थर्ड फोर्थ लब जो होती है इट इज ऑफ लॉन्ग ड्यूरेशन और डब जो होती है इट इज ऑफ शॉर्ट ड्यूरेशन। सो इस तरह से फाइनली स्टूडेंट जैसे ही सेमिल्यूनर वॉल्व मैंने यहाँ पर जो फ्लो चार्ट बनाया था उसमें जब खुले थे वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन में तो ब्लड रिस्पेक्टिव साइड में चला गया था, लेफ्ट वेंट्रिकल से एरोटा से वो बॉडी में गया था और राइट साइड से ये लंग्स में गया था फॉर ऑक्सीजनेशन। सो इस पर्टिकुलर फेज की दैट इज वेंट्रिकुलर सिस्टोल स्टूडेंट, इसकी जो ड्यूरेशन है दैट इज ऑफ 0.3
3 सेकंड। तो टोटल देखें अब सिस्टोल कितनी ड्यूरेशन का है, दैट इज एट्रियल सिस्टोल 0.1 सेकंड और वेंट्रिकुलर सिस्टोल 0.3 सेकंड, और तो इस तरह से टोटल बन गया 0.4 सेकंड। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो डायस्टोल का टाइम है दैट इज 0.4 सेकंड। तो 0.4 सेकंड अगर हार्ट रिलैक्स करता है तो उतना ही समय क्या करता है, हार्ट कॉन्ट्रैक्ट भी करता है। तो हार्ट में एक रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन है, जिसके कारण क्या होता है, जो हार्ट है हमारा, दैट कार्डियक मसल दे आर वर्क throughout the life without getting fatigued. If you see the skeletal muscle क्या होता है, थोड़ा सा काम करके immediately they get fatigue, but एक कार्डियक मसल्स की एक ऐसी रिदमिक एक्टिविटी है, रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन है, इक्वल इंटरवल में रेस्ट करती हैं, इक्वल इंटरवल में काम करते हैं, तो उससे क्या है, उनकी जो वर्किंग एफिशिएंसी है वो लाइफ लॉन्ग है, एंड विदाउट गेटिंग स्टॉप दे आर डूइंग वर्क रेगुलरली अंटिल द डेथ ऑफ द इंडिविजुअल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जितना कॉन्ट्रैक्शन करते हैं ड्यूरेशन लेती हैं दैट इज 0.4 सेकंड, अगर दोनों को ऐड करते हैं उतने देर क्या करती हैं, रिलैक्स भी करती हैं। तो एक बार दोबारा देखते हैं कार्डियक साइकिल को ही, कार्डियक साइकिल ही एक तरह से हार्ट बीट होते हैं, तो जितने कार्डियक साइकिल होते हैं उतनी हार्ट बीट होती हैं। तो एक मिनट में अगर 72 हार्ट बीट है तो उतने ही क्या है, कार्डियक साइकिल है, और एक कार्डियक साइकिल, एक हार्ट बीट की जो ड्यूरेशन है टोटल दैट इज 0.8 सेकंड, और उस 0.8 सेकंड में भी 0.4 सेकंड का रिलैक्सेशन है पीरियड है, और 0.4 सेकंड का कॉन्ट्रैक्शन का पीरियड है। सो होप स्टूडेंट यू हैव अंडरस्टूड वेल कार्डियक साइकिल और वर्किंग ऑफ ह्यूमन हार्ट। तो इसमें जो आर्टेरियल सिस्टोल था उसमें एक्साइट करने में पहले किसका रोल है, कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट करने में एसए नोड का, एसए नोड ऑरिकल्स को कॉन्ट्रैक्ट करेगा, फिर फाइनली वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन में जो एक्साइट हुए थे एसए नोड वो अपने एक्साइटेशन एबी नोड को पास करेंगे, फिर एबी नोड स्प्रेड करेगा उस कॉन्ट्रैक्शन को, एक्साइटेशन को वेंट्रिकल में, जिससे वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होंगे, और फाइनल आगे फिर वो सेमिलुनर वॉल्स को फोर्स करेंगे ओपन करने के लिए, जिससे खुल जाएंगे, और राइट साइड से ब्लड फाइनली पल्मोनरी आर्टरी से लंग्स में जाएगा, और लेफ्ट साइड में रोटा से होते हुए टू द बॉडी। सो इन दिस वे स्टूडेंट वी हैव डिस्कस्ड all the important information regarding cardiac cycle और working of human heart। अगर पेपर में क्वेश्चन आता है that describe cardiac cycle और describe the working of human heart, तो हमने यही सब कुछ उसमें explain करना है। So this is all about cardiac cycle और working of human heart। स्टूडेंट्स बात करते हैं हार्ट साउंड की। तो मैंने जैसे पहले बताया there are two heart sound, लब and डब। So लब is first heart sound, डब is second heart sound। So I have written here that it is first heart sound, but the जबकि डब जो इट इज सेकंड हार्ट साउंड। नेक्स्ट स्टूडेंट इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग क्लोजर ऑफ एबी वॉल दैट इज ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल, और ये कैसे बनती है, इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वॉल्स। नेक्स्ट स्टूडेंट इट इज लो पिच्ड, इट इज लेस लाउड एंड ऑफ लॉन्ग ड्यूरेशन, जबकि इस तरफ इट इज हायर पिच्ड, लाउडर है, शार्पर है, एंड ऑफ शॉर्ट ड्यूरेशन। और फ्रीक्वेंसी देखिए तो इट इज 25 to 40 साइकिल्स पर मिनट, जबकि वहां पर इट्स फ्रीक्वेंसी इज अप्रोक्सीमेटली 50 साइकिल्स पर सेकेंड। सो लब कब देखने को मिलती है, जस्ट एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, और डब कब देखने को मिलती है, जस्ट एट द एंड ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। सो दिस इज ऑल अबाउट द टू हार्ट साउंड दैट इज लब एंड डब। टॉपिक है दैट इज कार्डियक आउटपुट। कार्डियक आउटपुट क्या होता है, द टोटल वॉल्यूम और टोटल अमाउंट ऑफ ब्लड दैट इज पंप्ड आउट और पंप्ड बाय हार्ट पर मिनट टू द बॉडी। एक मिनट में हार्ट कितना काम करता है, कितना ब्लड पंप करता है, वॉल्यूम ऑफ ब्लड इन पर मिनट, दैट इज कॉल्ड कार्डियक आउटपुट। सो क्या लिखा है, द टोटल अमाउंट ऑफ ब्लड पंप्ड बाय हार्ट पर मिनट टू द बॉडी इज कॉल्ड कार्डियक आउटपुट। और कार्डियक आउटपुट को कैलकुलेट कैसे करेंगे, टोटल नंबर ऑफ हार्ट बीट को मल्टीप्लाई करेंगे with the amount of blood or the volume of blood that is pumped by heart in one heartbeat। तो एक हार्ट बीट में ब्लड पंप किया जाता है हार्ट के द्वारा, दैट इज 70 ml। सो 72 हार्ट बीट को मल्टीप्लाई करेंगे 70 ml से, तो टोटल बन गया 5040 ml, दैट इज अप्रोक्सीमेटली 5 लीटर। तो टोटल जितना ब्लड रहता है अप्रोक्सीमेटली 5 लीटर बॉडी में, तो पूरे का पूरा ब्लड हार्ट पंप करता है एक मिनट में। सो कार्डियक आउटपुट इज द टोटल वॉल्यूम ऑफ ब्लड दैट इज पंप्ड बाय हार्ट इन 1 मिनट। नेक्स्ट स्टूडेंट अगर बात करें न्यू बोर्न इन्फेंट्स हार्ट बीट की, तो उनकी हार्ट बीट अप्रोक्सीमेटली 130 पर मिनट रहती है, और अडल्ट्स में बात करें तो इट इज 70 to 80 पर मिनट, जबकि ओल्ड एज पीपल जो होते हैं उनकी बात करें तो इट इज अप्रोक्सीमेटली 6 to 70 पर मिनट। डिस्कस डबल सर्कुलेशन। डबल सर्कुलेशन क्या होती है, डबल सर्कुलेशन इज अ यूनिक फीचर ऑफ ऑल द मैमल्स। एम्फीबियंस रेप्टाइल में भी डबल सर्कुलेशन देखने को मिलती है, बट दैट इज incomplete double circulation। So what is exactly double circulation? Let us see. The circulation in which blood goes through heart twice during each heartbeat is called double circulation।
जब एक हार्ट बीट के दौरान 2 बार ब्लड हार्ट से होकर जाए, दैट इज कॉल्ड डबल सर्कुलेशन। कैसे? एक बार स्टूडेंट्स ब्लड सपोज हार्ट से लंग्स में गया, हार्ट से ब्लड ने लंग्स में ब्लड पंप किया, फिर लंग्स से दोबारा हार्ट में आया, दैट इज फर्स्ट। दूसरा, हार्ट से ब्लड बॉडी में गया ऑक्सीजनेटेड, फिर दोबारा बॉडी से वापस किस में आया? हार्ट में आया। तो इस तरह से एक हार्ट बीट में ब्लड को हार्ट 2 बार पंप करता है, दैट इज कॉल्ड डबल सर्कुलेशन। सो कौन कौन सी 2 सर्कुलेशन इन्वॉल्व होती है? दैट इज पल्मोनरी सर्कुलेशन एंड सिस्टेमिक सर्कुलेशन। पल्मोनरी सर्कुलेशन, पल्मोनरी टर्म जब भी आए तो इट इज रिलेटेड टू लंग्स। सो पल्मोनरी सर्कुलेशन में क्या रहता है? राइट वेंट्रिकल, आरबी इज फॉर राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स में गया थ्रू पल्मोनरी आर्टरी, फिर फाइनली लंग्स से ऑक्सीजनेट होके ये ब्लड पल्मोनरी वेन से किस में आया? दैट इज इनटू लेफ्ट ऑरिकल। तो इस तरह से पल्मोनरी सर्कुलेशन को कैसे कह सकते हैं? द फ्लो ऑफ ब्लड फर्स्ट फ्रॉम हार्ट टू लंग्स एंड देन अगेन बैक टू द हार्ट। क्यों गया, कैसे गया, हमने यहाँ मेंशन करा है। नेक्स्ट, अब सिस्टेमिक सर्कुलेशन देखें तो सिस्टेमिक सर्कुलेशन में क्या आता है? लेफ्ट वेंट्रिकल से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आयोटा से बॉडी में जाता है और फिर बॉडी उसको यूज करती है, कार्बन डाइऑक्साइड ऐड करती है, फिर कार्बन डाइऑक्साइड ऐड होके जब वो ब्लड डीऑक्सीडेटेड हो जाता है तो वेना कावा उसको लेके फिर राइट ऑरिकल में आती है। तो क्या है सिस्टेमिक सर्कुलेशन? द फ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम हार्ट टू बॉडी एंड देन अगेन बैक टू हार्ट। जब हम डबल सर्कुलेशन में सिस्टेमिक सर्कुलेशन की बात करते हैं तो सिस्टेमिक सर्कुलेशन के कुछ और पार्ट्स भी हैं, जैसे कोरोनरी सर्कुलेशन एंड पोर्टल सर्कुलेशन। तो सबसे पहले कोरोनरी सर्कुलेशन की बात करते हैं। कोरोनरी शब्द जब भी आए स्टूडेंट, दीज आर वन वेसल्स जो सिर्फ और सिर्फ हार्ट को ब्लड सप्लाई से कोरिलेट करती हैं। मतलब उनका काम क्या है? सिर्फ और सिर्फ हार्ट को ब्लड सप्लाई करना, दैट इज कोरोनरी वेसल। सो होता क्या सर कोरोनरी सर्कुलेशन में? It is a part of systemic circulation that supplies blood to heart muscles. Supplies blood to heart muscle through coronary vessels. मतलब इनका काम ही क्या होता है? ब्लड सप्लाई करना, क्योंकि हार्ट भी अपने आप में एक ऑर्गन है, हार्ट को भी तो ब्लड चाहिए। तो हार्ट को जो ब्लड सप्लाई करेगी सर्कुलेशन, वो कौन सी है? कोरोनरी सर्कुलेशन। इट इज अ पार्ट ऑफ सिस्टेमिक सर्कुलेशन। तो स्टूडेंट इसमें होता क्या है? जो हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल है, लेफ्ट वेंट्रिकल से आयोटा ब्लड लेके निकलती है। कौन सा ब्लड लेके निकलती है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ओबी इज फॉर ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड क्या होता है? आयोटा से कोरोनरी आर्टरीज निकलती हैं आगे, आयोटा से आगे बहुत सारी ब्लड वेसल निकलती हैं अलग अलग ऑर्गन्स के लिए। तो वो ब्लड वेसल जो हार्ट को सप्लाई करेंगी ब्लड, उनको क्या कहते हैं? उनको कोरोनरी आर्टरीज कहते हैं। और किससे निकलते हैं? आयोटा से। ये कोरोनरी आर्टरीज बहुत सारी होती हैं। ऑक्सीजनेटेड ब्लड फाइनली किसको सप्लाई करेंगे? हार्ट मसल्स को। हार्ट मसल उसमें से ऑक्सीजन यूज करेंगे, बदले में क्या ऐड करेंगे उस ब्लड में? कार्बन डाइऑक्साइड। फिर ब्लड कैसा हो जाएगा? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। फिर ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कोरोनरी वेन्स कलेक्ट करेंगी और कोरोनरी वेन्स फाइनली इस डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, जिसको मैंने डीओबी लिखा है, फाइनली पोर करेंगी वेना कावा में। और वेना कावा फिर फाइनली कहाँ खुलेंगी? हार्ट में। कौन से चैम्बर में? दैट इज राइट ऑरिकल। तो ये जो स्टूडेंट सारा सर्कुलेशन है, जिसमें हमने हार्ट को ब्लड पहुंचाया, हार्ट से ब्लड वापस आया अगेन हार्ट मसल से टू द हार्ट, ये सारा क्या है? दिस इज अ कोरोनरी सर्कुलेशन। और ये भी किसका हिस्सा है? दैट इज ऑफ सिस्टेमिक सर्कुलेशन। है सिस्टेमिक सर्कुलेशन का पोर्टल सर्कुलेशन। पोर्टल सर्कुलेशन को थोड़ा ध्यान समझेंगे, थोड़ा टिपिकल है टॉपिक। पोर्टल सर्कुलेशन, द फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू अ पोर्टल वेन to certain specific organ other than heart is called portal circulation। एक पोर्टल बीन होती है स्पेशल स्टूडेंट, वो क्या करती हैं? जैसे ब्लड किसी ऑर्गन से कलेक्ट किया, किसी ऑर्गन से कलेक्ट करके फाइनली एक नॉर्मल वेन को क्या करना चाहिए? वेना कावा में थ्रो कर देना चाहिए, ताकि वेना कावा उस ब्लड को लेके हार्ट में जाए। लेकिन इस पोर्टल बीन का क्या केस रहता है? ये पोर्टल बीन किसी ऑर्गन से ब्लड तो कलेक्ट करती है, देन फाइनली इट इज नॉट थ्रोइंग इट टू द वेना कावा ताकि वो हार्ट में जाए। इट इज गिविंग इट टू अनदर ऑर्गन, किसी दूसरे ऑर्गन को दे देती है। फिर उस ऑर्गन से होके, जबकि देना किसको चाहिए था? हार्ट को देना चाहिए था। बीना कावा में डालती तो हार्ट में जाता, लेकिन हार्ट को नहीं दिया थ्रू बीना कावा, किसी और ऑर्गन को आगे दे दिया। सो दैट इज कॉल्ड पोर्टल वेन। ये कुछ ऐसे है जैसे मान लो हमने किसी से मान लो कि पैसे उधार लिए, ठीक है? पैसे उधार लेने पे अब क्या करना था हमने उस बंदे को वापस करने थे, लेकिन उस बंदे को जब हमारे पास पैसे आए उसको वापस नहीं करे,
किसी आगे और थर्ड पार्टी को दे दिए। तो इसी तरह से यहाँ क्या हो रहा है, एक नॉर्मली वेन क्या करती है, जब भी ब्लड कलेक्ट करती है वेना कव में डाल देती है और वेना कव फिर हार्ट में लेके जाता है। पोर्टल वेन क्या करती है, पोर्टल वेन ब्लड तो कलेक्ट कर रही है बॉडी ऑर्गन से, लेकिन उसको आगे किसी और बॉडी ऑर्गन को सप्लाई कर देती हैं, और उससे क्या होता है फिर वो नॉर्मल वेन नहीं रह जाती, वो पोर्टल वेन बन जाती हैं। सो पोर्टल वेन क्या है, अ वेन व्हिच कलेक्ट्स ब्लड फ्रॉम वन सेट ऑफ कैपिलरीज एंड डिस्ट्रीब्यूट। अब एक वन सेट ऑफ कैपिलरी से कलेक्ट किया तो क्या करना चाहिए था, इसे वेना कावा को दे देना चाहिए था, वेना कावा से हार्ट में जाए, व्हाट इट हैज डन एंड डिस्ट्रीब्यूट ब्लड टू अनदर ऑर्गन by another set of capillaries instead of sending it to heart. It is called portal vein. Next student, जो portal vein होती है along with the capillaries by which it supplies blood to specific organ, उन capillaries के साथ मिलके जिनसे ये ब्लड अगले ऑर्गन को सप्लाई करती है, बिसाइड हार्ट को नहीं, उसके अलावा किसी और ऑर्गन को, तो उसको मिला के वो क्या बन जाता है, पोर्टल सिस्टम। सो द पोर्टल वेन अलोंग विद द कैपिलरीज बाय व्हिच इट सप्लाइज ब्लड टू स्पेसिफिक ऑर्गन फॉर्म्स अ पोर्टल सिस्टम। अब वर्टिब्रेट्स में 2 से 3 पोर्टल सिस्टम होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल हिपैटिक पोर्टल सिस्टम है हमारे पास, रीनल पोर्टल सिस्टम भी है। हम थोड़ा सा हिपैटिक पोर्टल सिस्टम को समझने की कोशिश करते हैं। हिपैटिक पोर्टल सिस्टम में क्या होता है, हम स्मॉल इंटेस्टाइन से जो कैपिलरीज हैं, जो ब्लड कलेक्ट करा स्मॉल इंटेस्टाइन जिन कैपिलरीज ने, वो कैपिलरीज फाइनली एक वेन में खुलनी थी। नॉर्मली क्या होना था, उन कैपिलरी ने मिलकर एक वेन बनानी थी और वो वेन फाइनली फिर वेना कावा में खुलनी थी एंड वेना कावा फाइनली ओपन इनटू हार्ट। अभी यहाँ क्या हुआ, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से जो कैपिलरीज आई, दे हैव मेड बाय कंबाइनिंग अ हिपैटिक पोर्टल वेन, और हिपैटिक पोर्टल वेन लीवर में खुली, और लीवर में खुलने के बाद फिर फाइनली क्या हुआ, हिपैटिक वेन से ब्लड फाइनली वेना कावा में गया और वेना कावा से हार्ट में पहुंचा। तो पोर्टल वेन का नाम कैसे देते हैं हम, जिस भी आगे किसी अगले ऑर्गन को, हार्ट को छोड़ के ब्लड सप्लाई करना है उसने, उसका नाम साथ में अटैच हो जाता है। तो लीवर, हिपैटिक टर्म लीवर के लिए यूज की जाती है। तो क्योंकि आगे इस पोर्टल वेन ने लीवर को ब्लड सप्लाई करना था, तो ये क्या बन गया, हिपैटिक पोर्टल वेन। ऐसे रीनल पोर्टल सिस्टम में क्या होता है, किसी भी स्पेसिफिक ऑर्गन से जब कैपिलरीज ब्लड कलेक्ट करके आगे किसी दूसरे ऑर्गन को सप्लाई करने के लिए अदर देन हार्ट सप्लाई देंगी ब्लड, तो उसको हम क्या बोलेंगे उस पोर्टल वेन को, क्योंकि आगे किडनी को जाना है, तो दैट विल कॉल्ड रीनल पोर्टल वेन। सो जिस भी आगे ऑर्गन को, स्पेसिफिक ऑर्गन को पिछले ऑर्गन से ब्लड सप्लाई होना है, उस अगले ऑर्गन का नाम उस पोर्टल वेन के स्टार्टिंग में लग जाता है। तो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से फाइनली कैपिलरी के थ्रू ब्लड कलेक्ट किया हिपैटिक पोर्टल वेन ने, और लीवर में थ्रो किया, और लीवर ने फिर पोर्टल वेन के थ्रू फाइनली वेना कावा को ब्लड भेजा, जो नॉर्मली होता है प्रोसेस में। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या होता है स्टूडेंट्स, स्मॉल इंटेस्टाइन से जब बहुत सारे ब्लड आता है तो उसमें बहुत सारे टॉक्सिक सब्सटेंसेस, उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स ऐसे होते हैं जो आगे जाके अगर फिर से ब्लड में जाएंगे और ब्लड से बॉडी में पहुंचेंगे तो वो कई तरह की डिफॉर्मिटीज कॉज कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या रहता है, जैसे ही हिपैटिक पोर्टल वेन से लीवर के पास जाएगा ब्लड, तो अगर उसमें कोई एक्स्ट्रा ग्लूकोज है या सपोज कोई नाइट्रोजनस वेस्ट है, जैसे कोई अमोनिया या कुछ, तो लीवर क्या करता है, उन चीजों को अपने पास रख लेता है और फाइनली उनके प्रोसेसिंग के लिए उन्हें आगे भेज देता है। तो मींस आगे जो ब्लड जाएगा लीवर से, वो उन सारी चीजों को वही लीवर में ही छोड़ जाएगा, जिससे आगे वो चीजें आगे फर्दर ब्लड में सर्कुलेट नहीं होंगी। सो दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस ऑफ हिपैटिक पोर्टल सिस्टम, कि इसमें जो भी डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से एक्स्ट्रा चीजें आई जो ब्लड में आगे नहीं जानी चाहिए थी, उनको उसने रिटेन कर लिया, जिनकी आगे प्रोसेसिंग करेगा, और फाइनली फिर जो ब्लड आगे गया दैट इज नॉट हार्मफुल फॉर द बॉडी। सो दिस इज ऑल अबाउट स्टूडेंट पोर्टल सर्कुलेशन। पोर्टल सर्कुलेशन थोड़ा टिपिकल है, इसको बार बार पढ़ें ताकि ये थोड़ा सा आपको समझ आए। तो इन दिस वे स्टूडेंट वी हैव कंप्लीटली नाउ फिनिश्ड अवर टॉपिक दैट इज डबल सर्कुलेशन, जिसमें हमने पहले 2 सर्कुलेशन की बात करी, पल्मोनरी एंड सिस्टेमिक, और फिर फाइनली हमने सिस्टेमिक सर्कुलेशन में 2 और सर्कुलेशन को थोड़ा सा देखा, दैट इज कॉर्नरी सर्कुलेशन एंड सेकेंड है पोर्टल सर्कुलेशन। सो इस तरह स्टूडेंट वी आर गोइंग टू बाइंड नाउ अबाउट दिस वीडियो लेक्चर। इन दिस वीडियो लेक्चर वी हैव डिस्कस्ड मैनी टॉपिक, वी हैव स्टार्टेड विद cardiac cycle, then we have talked about especially conduction of हार्ट सिस्टम की भी बात करी, जैसे कार्डियक सिस्टम कैसे काम करता है, हार्ट बीट कैसे राइज होती हैं, फिर उसके बाद हमने थोड़ा सा हार्ट बीट के भी बारे में बात किया, फिर फाइनली हमने हार्ट साउंड्स के बारे में बात किया, फिर फाइनली हमने डबल सर्कुलेशन लास्टली डिस्कस किया। तो इस तरह स्टूडेंट वी आर गोइंग टू बाइंड दिस
today's video lecture. In our next video lecture, we will meet with some new topics. Till then, take care. Thanks.